फिर से हो रहा है दोस्तों बारिश, तो हमको मन कर दिया है भुजिया बनाए खाने के लिए। तो हम जा रहे हैं दुकान से सामान लाएंगे और बनाएंगे भुजिया। वीडियो को लास्ट तक जुड़े रहेंगे, आपको दिखाएंगे। तो देख सकते हैं बारिश हो रहा है पूरा, जो पूरा जोर से हो रहा है बारिश। तो उसके लिए हम छाता लेकर जाएंगे दुकान पर, तो भीग जाएंगे, इसलिए बारिश हो रहा है दोस्तों। जा रहे हैं दुकान पर, तो बहुत ही जोर से बारिश हो रहा है। बताइएगा आपके गांव में बारिश हो रहा है कि नहीं, कमेंट में। जा रहे हैं दुकान पे, चलिए आपको दिखाते हैं। जो भूमि बहुत ही कष्ट है, जो पूरा पानी लग चुका है, देख सकते हैं। दोस्तों दुकान काट चुके हैं, घर में जो घर में पूरा लोग से फिर से जाने लगते हैं घर दोस्तों। चलिए, बारिश था वो रुकने का नाम नहीं ले रहा है, जो बहुत ही जोर से पड़ रहा है बारिश। अभी तक भी नहीं रुका है बारिश, जो पूरा घर आ चुके हैं। अब बनाने वाले हैं भुजा, सामान लेकर आ चुके हैं। प्याज और मिर्चा काट लिए हैं, अब डालेंगे इसमें दलबूट फाड़ कर डाल दिए हैं। अब इसको मिलाएंगे और अब खाएंगे। तो पहले गाइस हमारा भुजा बन चुका है, अब जा रहा है खाना।